दोस्तों, शंभू शर्मा मित्र मंडल यूट्यूब में आप सभी का स्वागत है। मैं विजय महर्षि आपके लिए कुछ गीत लेकर आया हूँ। मेरे साथ में हमारे छोटे भाई साहब अजय जी बैठे हैं और यह ग्रुप में आपसे एक रिक्वेस्ट है कि गीतों को लाइक किया करिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी कीजिए दोस्तों। तो मैं गीत लेकर आया हूँ, आपके पास में दिलदार शायर है। दिलदार शायर है, गम्माज नगमा है, सब ये गजल है सनम। दिलदार शायर है, गम्माज नगमा है, सब ये गजल है सनम। गैरों के शेरों को सुनने वाले हो इस तरफ भी करम। तो तेरी खातिर हम किस तरह से जिए, आके जरा देख तो तेरी खातिर हम किस तरह से जिए। आंसू के धागे से सीते रहे हम जो कि मैं प्रेम में गम तेरा लेकर किस्मत से खेला जुआ। दुनिया से जीते पर तुझसे हारे, यूं खेल अपना है प्यार हमने किया जिस तरह से उसका न कोई जवाब। है प्यार हमने किया जिस तरह से उसका न कोई जवाब। जवाब लेकिन तेरी राह में जलकर हम बन गए आफ्ताब। जिंदा वफा और हमी से है तेरी महफिल जवान। हम जब न होंगे तो रो रो के दुनिया ढूंढेगी मेरे निशान। प्यार कोई खिलौना नहीं है, हर कोई ले दो खरीद। ये प्यार कोई खिलौना नहीं है, हर कोई ले दो खरीद। मेरी तरह जिंदगी भर तड़प लो, फिर आना इसके करीब। हम तो मुसाफिर हैं, कोई सफर हो हम तो गुजर जाएंगे ही। लेकिन लगाया है जो दाव हमने वो जीत कर आएगी, वो जीत कर आएगी, वो जीत कर आएगी। अब जो भाई साहब